पी न्यूज़ इंडिया पर प्रकाशित खबर का असर देखने को मिला। गोरखपुर सोनौली नेशनल हाईवे पर ट्रक पलटने से क्षतिग्रस्त हुई। रेलिंग की खबर प्रमुखता से प्रसारित होने के बाद राष्ट्रीय राजमार्ग एवं राज्य सेतु निगम ने तत्काल संज्ञान लिया। विभाग ने टूटी हुई रेलिंग की मरम्मत कर दोनों ओर पैचिंग का कार्य भी पूरा कराया। इससे मार्ग पर आवागमन सुचारू हो गया तथा राहगीरों और वाहन चालकों की सुरक्षा सुनिश्चित हुई। नमस्कार साथियों, मैं हूं ओंकार नाथ। आप देख रहे हैं समाचार नेशन और प्राइवेट मीडिया। अभी मैंने कल परसों एक वीडियो बनाया था आप लोगों को और हमारे चैनल ने जो है खबर प्रकाशित किया था। ये जो है ये पुल की रेलिंग जो है टूट गई थी, लेकिन और नहीं टूटा। आज देखिए ये बन गया है और इसको राज्य सेतु निगम ने बना दिया है बढ़िया से और इसको पैकिंग कर दिया है और ये सुरक्षित हो गया है। और मन भी क्या है ना कि आधा लटका हुआ था, आधा लटका हुआ था, एकदम यहाँ तक लटका हुआ था, लेकिन राज्य सेतु निगम ने इसको बनाया और दुरुस्त हो गया। इसके लिए मैं राज्य सेतु निगम को और नाही को, राष्ट्रीय राजमार्ग को धन्यवाद देता हूँ। ये मौके पर बन गया है। ठीक है, धन्यवाद।